दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हमारी कॉलोनी में हर मटकी में अंडे और बच्चे मौजूद है। तो दोस्तों इसीलिए मैं आज रात को देखने आया हूँ कि बच्चे कई बार नीचे गिर जाते हैं, उनकी मौत हो जाती है। तो आज हम चेक करेंगे कि हमारी इस कॉलोनी में कोई बच्चा तो नीचे नहीं गिरा पड़ा है। अभी तो कोई बच्चा नहीं है कि 3 बच्चे यहाँ बैठे हैं, ये बड़े भी हो चुके हैं, तो इनको मटकी में भी रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल।